हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय टेक्निकल स्टार खलंदर यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की इस वीडियो में वॉशिंग मशीन का गियर बॉक्स किस तरह चेंज करते हैं मैं स्टेप बाय स्टेप सिखाने की कोशिश करता हूं। दोस्तों, इस तरह ये गियर बॉक्स खोलने के बाद हमें इसको बूम फिक्स लगा देना है। दोस्तों, बूम फिक्स बोलते, फेविबॉन्ड बोलते, इसको बोलने से नाम पता चल जाएगा आपको, बूम फिक्स बार। उसके बाद है कि सिंपल से इसी तरह फिट होता है। फिर उसके बाद है कि स्क्रू वाला लेना है। दोस्तों, इस फुल वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हूँ, जाके उधर फुल वीडियो देख सकते हो। दोस्तों, ये वीडियो पसंद है प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।